डिजिटल इन्वर्टर ही है रियल इन्वर्टर। हे, हाय। आखिर ये डिजिटल इन्वर्टर है क्या? अरे तुम्हें नहीं पता? डिजिटल इन्वर्टर ही तो है रियल इन्वर्टर। पर डिजिटल इन्वर्टर ही क्यों रियल इन्वर्टर है? क्योंकि इसमें है डिजिटल कंट्रोल पैनल और 4 टेम्परेचर सेंसर्स जो दें प्रिसाइज टेम्परेचर कंट्रोल, जिससे मिलती है लॉन्गर फ्रेशनेस। इसमें है सुपर फ्रीज मोड जिससे मिलती है क्विक फ्रीजिंग, और इन्वर्टर कंप्रेसर जो देता है रियल सेविंग। इसलिए तो सिर्फ हायर डिजिटल इन्वर्टर है द रियल इन्वर्टर। तो मतलब अब हम हमेशा फ्रेश खाएंगे, खूब आइस बनाएंगे और खूब पैसे बचाएंगे। बेशक। डिजिटल इन्वर्टर इज द रियल इन्वर्टर। हायर इंस्पायर्ड लिविंग।